हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मुई हूँ महेश आपण मान स्वागत कर यूट्यूब चैनल माय प्रिपरेशन टिप्स के। आज जेन मुझे जेन टॉपिक नहीं करी आसचा सेटा हला पणकिया। जो पणकिया घुसब केनता करी किंबा मन रखब केनता करी यार पणकियार तार फायदा काଣା घुसले तार इम्पोर्टेंसटा केते अच्छे से विषय में मुई आज डिस्कसन करमे। तो चलो स्टार्ट करमा वीडियोटा के हला। ई वीडियो बनाबार मोर मेन मोटिव हला जे एंता बहुत स्टूडेंट अच्छन जेन माने कि प्रिपेरेसन स्टार्ट करुचन किंबा प्रिपेरेसन कर सारे वर्षे 2 बरस फिर भी से माने पणकिया नाई घुसीथन। से माने काଣା भावसन कि आमे तो मल्टीप्लाई कर देमु एग्जाम रे 5 सेकंड कि 10 सेकंड लगवा भेल तो जल्दी बाहरी जीवा बोलबे। बट से माने नहीं जानन जे 5-10 सेकंड रो वैल्यू काଣା कि 5-10 सेकंड लगी से माने काଣା ता माने एग्जाम के क्लियर भी करवा लगी काଣା हेल्प कर सकबा हेल्प करि पारबा सेटा भी से माने जाने नहीं पारन। चला गोटे एग्जांपल दे तुमको है जे तार जे टाइम रा वैल्यूटा काଣା 5 सेकंड कि 10 सेकंड रा वैल्यूटा काଣା मुई ताजा गोटे एग्जांपल नहीं कर बते दूचे है। तुमे गोटे काँ कल पजलटे सल्व कर देल है। पजल सल्व कर देल तो पजल सल्व कर तुम सिटिंग अरेंजमेंट सब कर दीच है। तो तुम सिटिंग अरेंजमेंट कर सारा ना तो क्वेश्चन के सल्व करवा के तुमको केते टाइम लगवा बेसी बेसी कणा गोटे क्वेश्चन पढ़ब सिटिंग अरेंजमेंट कर सारा न मैंने सिटिंग अरेंजमेंट सबको बसे बुसा दीच जाए माने तापर क्वेश्चन जेन आसबा काଣା ए बी भितर केते जन बसिचन माने से क्वेश्चन देखले काଣା विदिन 2 सेकंड कि 3 सेकंड तुम आंसर कर दे पारबो सेटाके है। तो तुम्हें पजलटा सल्व कर सारल न आर तुम पाखे 15 सेकंड अच्छे है। तो 15 सेकंड तुम्हें काଣା 4-5टा कि 2-3टा जहाँ भी क्वेश्चन कल और 2-3टा काଣା रहीगला बाकी रहीगला माने 2-3टा तुम्हें कर नहीं पारल है। तुम पाखे टाइम नहीं न रिजल्ट बाहरला और रिजल्ट देखल तुम्हें जे काଣା मार्के लगी कटि जाइछ है काଣା मार्केल किंबा 0.25 किंबा 0.5 एते मार्रे तुम्हें कटि जाइछ। तो सेते बेले तुम्हें रियलाइज करब जे काଣା जदि भाव सेते बेले काଣା जे आर 5 सेकंड किंबा 10 सेकंड दिले मुई जदि गोटे भी क्वेश्चन करि पारिथिति बोले मोर आज एग्जामटा क्लियर हो जेथिता। तो ई जिनिसटा तुम्हें पछे नहीं भावी करी तुम्हें केनता आगो भाव से तो लगी बोली करी वीडियोटा मुई बनैछे है। तो जदि तुम्हें जदि मल्टीप्लेक्शन के टाइम जदि जगह जदि टाइम नहीं दे करी पणकिया जदि घुसी दीत बोले जल्दी बाहर करी थीत और से 5 सेकंड के 10 सेकंड के बचे कर जदि इने जदि आर 2-3टा जदि क्वेश्चन करी पारी थीत बोले तुम्हें आज तुम्हें काଣା तुम एग्जामटा क्लियर हो तुम्हें चाकरी पाई सारी थीत। बट तुम ही टिके भूल लगे बोलिक आज काଣା तुम्हें पॉइंट मार्के किंबा 0.25 तुम्हें कटि कर आज घरे बसिक कांदुथुब। तो हेतु लगे ई प्रोब्लेमटा के सल्व करवा लगी आज मुई ये वीडियोटा खाली बनाऊे तार भैल्यूटा काଣା अच्छे तार इम्पोर्टेंसटा काଣା अच्छे पणकियार से विषय कहबार लगी है। आर केनता भी मन रखब से विषय भी बतामी है। आ गोटे जिनिसटा है जे इटा काଣା ई पणकियाटा सब बेले काँ करसी गोटे डिफरेंस सृष्टि करसी एवरेज स्टूडेंट गोटे आ गोटे टॉप स्टूडेंट भितर है। टॉप स्टूडेंट काँ करसी से सब बेले काँ करसी पूरा टिकी निकी कर पणकिया सब बेले से मन रखीदेवा है। देखीदेव सब बेले टॉपर स्टूडेंट मैंने काँ करसन पणकिया घर से घुसिक थीसन और से काँ तो लगे जाइसन जे पणकियार भैल्यूटा काଣା एवरेज स्टूडेंट क्या बोलबा मुई तो मल्टीप्लाई कर देमी भाबा। तो एवरेज स्टूडेंट मुझे एग्जांपल नौचे है 126 के आम क्या करवार अच्छे 7 के हरण करवार अच्छे है। जिते एवरेज स्टूडेंटा करवा क्या करवा मुई तो से भाबा काଣା के मुई तो हरण करमी बोलिकी से तो पणकिया नहीं घुसी तो बोले 7 के 7 ताऊ बचला केते 5 मैंने 7 8 56 मैंने इतना करवा लगे जनता करी तो से भावला ना 7 के 7 फिर बचला केते 5 फिर 6 के मैंने 7 8 56 तो जनता को से 2-3 सेकंड तो लगवा ना। बट जिते टॉपर स्टूडेंट से संख्या से करवा से प्रोब्लेम सल्व करवा से काଣା 7 देखला 126 देखला 18 केनार अच्छे 18 126 से तो जेहेतु पूरा रिपीट माइंड पूरा घुसी दीजे। तो इतना देखवा लगे करवा लगे टाइम लगला आंसर मैंने सेकंड टाइम नहीं लगला। तो इतना काଣା बाध्य 2-3 सेकंड लगवा जेहेतु फिर देखवा फिर केते बचला देखवा फिर से 7 खेनार केते अच्छे देखवा जदि पणकिया तुम घुसी जाओ काଣା देख अनुसार करदेव। आर गोटे एग्जांपल देख 192 के आम 8 हरण करवार अच्छे है। तो जिते पणकिया नहीं घुसी तो क्या कर तुम 8 दूने 16 नेल 16 फिर केते बनला 3 अलगिला मैंने 32 8 4 32 तो भावुच ना इना जे केते अलगिला पहला 16 केते अतका अच्छे। बट जिते टॉपर स्टूडेंट क्या करवा से जिते 8 करवा से क्या करवा 8 के माने 24 खानार अच्छे 24 खाना बोले 24 8 92 डायरेक्ट से काଣା जब पढ़ी घुसी जाए मैंने से डायरेक्ट आंसर कहीदेवा देखिक है। तो हेतु लगी भाव तुमको टॉप स्टूडेंट हबार अच्छे कि एवरेज स्टूडेंट हबार अच्छे
जदि टॉप स्टूडेंट हवा के चाहूच बोले आज पणकिया पढ़वार स्टार्ट कर है। तो ये टिके टिके टाइम तुमको काଣା करवा देख इन 2 सेकेंड बचाल तो मैथ काଣା सब बोले मल्टीप्लिकेशन है तो सब जब 2 सेकेंड जब बचाब मैंने लास्ट के तुम पाखे मिनटे कि 2 मिनिट भी टाइम बचबार से मिनटे 2 मिनिट तुम्हें आर 2-3टा क्वेश्चन करी तुम एग्जाम के क्लीयर कर पार कि गोटे मार्क लगी तुमको फेल हवा के नहीं पड़े कि 0.5 लगी फेल हवा के नहीं पड़े। बहुत स्टूडेंट अच्छन कि पॉइंट मार्क लगी 0.5 लगी फेल हो आसन आ पछे पछतासन टाइम आम भलसे मैनेजमेंट कर नहीं पार्लु बोलिक है। तो हेतु लगी सब बोले कर पणकिया के घुसवा स्टार्ट कर एबठू है। तो पणकिया आम मन रखमा केन्ता करे है पणकिया के पढ़ब केन्ता करी घुसब केन्ता करी है। पहला तो 1 रु कि 2 रु सबे तो एटा 11 तक एटा जानतीसन एटा तो सबे जानब है। ताप से 12 केन्ता भी जानतीसन फिर भी कही दूँ 12 रु आमको केते पढ़वार अच्छे एटलिस्ट तुमको पढ़वार अच्छे 25 तक है। एग्जामिनर भी जानतीसी से भी से सब क्या करसी 25 भितर ही जेनटा आसुवा से टाइप से मैंने भी क्वेश्चन देसन है। तो एटलिस्ट 25 तक तुम्हें घुसबार निहाती दरकार जदि प्रिपेरेसन करूच जेनसी भी एग्जाम लगे मैंने एटलिस्ट 25 तक पणकिया घुस है। तो आमको बचला काଣା 12 रु आमको 25 तक घुसबार अच्छे से भितर गोटे 20 आउे 20 तो एटा किसी नहीं लगे पीरेके ही जावा। तो 12 रु जेन 25 रहा काଣା 14 दिन 14 कि 15 दिन जहाँ भी है। तो ये 14-15 दिन तुम्हें केन्ता करी पणकिया के पढ़ब है से विषय मुझे तुमको कही दूचे है जे केन्ता करी तुम्हें 14 कि 15 दिन तुम्हें पूरा पणकिया पूरा परफेक्ट हो से विषय मुझे कहूचे है। तो 12 खाना स्टार्ट कर जदि नहीं घुसबार ताले माने आज तुम्हें 12 खाना स्टार्ट कर है। तो जिते 12 खाना स्टार्ट कर पहला 12 खाना पढ़ीदेल घुषीदेल तापर से क्या करब जेनसी भी पेपरटे बाहर कर तुम्हें क्या करब पूरा 12 खाना लिखब है 2-3 थर लिख 12 के 12 माने इनता 12 गुणन 2 इंदा 2 लिखिक 12 दूना 24 12 गुणन 3 माने 36 इंदा इंदा पूरा 12 पूरा 9 तक इंदा लिखल है माने जहाँ भी है 12 खाना इंदा लिखीदेल ना सीरियली लिखल घा तली आड़ू घा नेल माने ऊपर आड़ू घा तली बोले सब आड़ 1 रु स्टार्ट कल 9 तक कि 9 रु स्टार्ट कल 1 तक मैंने लिखी सार सीरियली लिखी सारा क्या करब तार तुम्हें क्या करब आग पच करवा स्टार्ट करब है। फिर के नब 12 8 96 नहीं गल तब से 12 4 48 के पलि आब मैंने काଣା 8 आउ 4 निक मैंने काଣା जगी डिगी जीव तुम जेनटा मन लगला 12 7 के जी पार 12 5 के जी पार मैंने जेन निक तुम इच्छा तुम्हें जेनटा भावल तार संगे आंसर फटाफट आउे कि नहीं देखब है। ना तुम जो सीरियली करवा जो प्राक्ट कर देच बोले एग्जाम जो सीरियली कर कि 12 के 12 12 दूना 24 जो 8 तक आवे टाइम लगला तो हेतु लगे काଣା तुम्हें क्या करब सब बेले काଣା आगपच हेसिक पछे आगपच कर 3-4 थर लिखिदेव है। तो पहला दिन तुम्हें पहला दिन 12 खाना सरीगला तुम नेक्स्ट आर दिन जिते आब नेक्स्ट आर दिन आमको केते पढ़वार अच्छे 13 पढ़वार अच्छे है। तो 13 पढ़वार आगु क्या करब आर दिन सकाले पहला 12 के रिविजन करदेव है 12 खाना रिविजन कर तो 12 के काଣା हेन्ता लिखब आगपच कर लिखक 12 नुआ लिखिदेव 12 छको 12 मैं जिते 3-4 जहाँ भी लिखल मैंने ये पहला रिविजन करदेव है। 12 के रिविजन कर सारापर बेसी नहीं लगे मिनटे लगवा मिनटे भी नहीं लगे रिविजन करदेव तारपर तुम्हें क्या करब 13 खाना स्टार्ट करब 12 खाना जेनता स्टार्ट कर पढ़ी सारापर 1 रु 9 तक कि 9 रु 1 तक सीरियली लिखी सारापर 2-3 थर तापर क्या करब आगपच कर लिखब मैंने 13 8 13 5 फिर 13 7 के पलि जीव फिर 13 दूना के पलि आब है। तो इनता कले काଣା हवा तुम फटाफट फटाफट आंसर आवा स्टार्ट हवा माने तुमको आर सोर करवा के नहीं पड़े जदि आगपच कर लिखुच बोले है। तो 13 सरीगला से दिन तो 13 पढ़ी सारापर जिते तुम्हें 13 पढ़ी सारब तो क्या करब 13 पढ़ी सारापर तापर तुम्हें 12 संगे ताके क्या करब कंपेयर कंपेयर तो नहीं कर मिसे कर लिखब मैंने 13 नुआ गोटे नहीं गल तापर फिर के पड़े आस 12 7 गोटे मैंने काଣା आज पढ़ी सार ना मैंने ताके मिसे मिसे पचे खातार लिखबार प्राक्ट करब पेपर लिखब है जेन सी भी पेपर नहीं जाए तुम्हें इन्हें देखा नहीं कि तुम्हें 13 लिखल कि 9 लिखीज कि जाना लिखीज बट तुम्हें माइंड जेन कह 13 नुआ जेन लिखल नहीं तुम्हें जाना लिखीज से किसी नहीं से बट से 13 नुआ जहाँ भी आबार कथा नहीं आसगा सेटा आसबार कथा है 13 नुआ 121 है कि जहाँ है तुम से खातार से तुम माइंड रे आसबार कथा है। तो 13 खंदा आज सरीगला नेक्स्ट दिन आम पढ़वा के 14 खंदा तो 14 खंदा जेन पढ़ब है 14 खंदा पढ़ब तो से दिन क्या 14 खंदा आम पढ़वार आगु सॉरी टिके
ହେଲା। 14 ଖେନ୍ଦା ପଢ଼ବାର୍ ଆଗରୁ ଆମେ କାଁ କର୍ବାକେ ପଡ଼୍ବା, ଆମେ କାଁ କହିଥିଲି ମୁଇଁ ତମକୁ 12 ଆଉ 13 କେ ଦେଖବ ବୋଲିଥିଲି। ହେଲା। 14 ଖେନ୍ଦା ତୁମେ ପଢ଼ବାର୍ ଆଗରୁ କାଁ କର୍ବ, ତୁମେ 12 ଆଉ 13 କେ ପହେଲା ରିଭିଜନ୍ କରବ ହେଲା। 12 କେ 13 କେ ଥରେ ଲେଖିଦେଲ, ତାରପରେ ତୁମେ 14 ଖେନ୍ଦା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବ ହେଲା। ତ 14 ଖେନ୍ଦା ବି 12 ଖେନ୍ଦା ଯେନ୍ତା ଘୁଷିଥିଲ, 13 ଖେନ୍ଦା ଯେନ୍ତା ଘୁଷିଥିଲ, 1 ରୁ 9 ତକ୍ ଯେନ୍ତା ଲେଖିଥିଲ, 9 ରୁ କିମ୍ବା 1 ତକ୍ ଲେଖ୍ଲ ସିରିଏଲି 4-5 ଥର, ତାପରେ ସିରିଏଲ୍ ଲେଖି ସାରିଲା ପରେ ଆଗପଛ କରିକି ଲେଖ୍ଲ, ଆଗପଛ ଲେଖି ସାରିଲା ପରେ କାଁ କରବ, 14 ଖେନ୍ଦା ତୁମର ହେଇଗଲା। 14 ଖେନ୍ଦା ହେଇ ସାରିଲା ପରେ ତୁମେ କାଁ କରବ, ଫେର୍ ପ୍ରିଭିୟସ୍ର ଏନ୍ତା ତୁମେ କାଁ କରବ, ଏଟାକେ 12, 13, 14 ସାଙ୍ଗେ କାଁ କରବ, ମିଶେଇ ଗୁଲେ ତା ପଛେ ଖାତାରେ ଲେଖ୍ବା ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବ ହେଲା। ତ ଏନ୍ତା କରବାର୍ ଦ୍ୱାରା କାଣା ହେବା, ତୁମେ ଆଜିରଟା ବି ମନେ ରହେଲା, ଆର୍ କାଲି ଯେନ୍ କି ତାର୍ আগর ଦିନ ବି ଯାହା ପଡ଼ିଥିଲା ସେଟା ବି ତୁମର ସୋର୍ ରହେବା। ନାହେଲେ ତୁମେ କାଣା ହେବା କି କହେମି, ତୁମେ ଇଆଡ଼େ 19 ଖେନ୍ଦା ତ ଗଲା ବେଲେ ନିକା ଇଆଡ଼େ 13 ଖେନ୍ଦା ବି ପାସରି ଦେଇଥିବନ, ଯଦି ପ୍ରିଭିୟସ୍ଟା ମାନେ ଯଦି ସବୁବେଲେ ଯଦି ଫେର୍ ରିଭିଜନ୍ ଯଦି ନାଇଁ କରୁଥିବ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି କାଣା, ଯେତେବେଲେ ତୁମେ 25 ଖେନ୍ଦା ଆସ୍ବ ନିକା, 25 ଖେନ୍ଦାକେ ଆସ୍ବାର୍ ଆଗରୁ ଯେନ୍ ଦିନ 25 ଖେନ୍ଦା ତୁମର ଷ୍ଟାର୍ଟ ହେବା, ସେଦିନ କାଣା 24 ତକ୍ ତୁମେ ଲେଖ୍ବ। ଯଦି 24 ତକ୍ ଘୁଷି ସାରିଥିଲନ, ତାରପରେ ସେନୁ 25 ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବ। ତ ପହେଲା 24 ଖେନ୍ଦା ତ ତୁମେ କାଁ କରବ, ଖାତାରେ ଲେଖ୍ବ। 25 ହେଲା, ଆଗପଛ କରିକି ଯାହା 18 କେ 18 ନୂଆ ନେଇଗଲ, କିମ୍ବା 17 7 ନେଇଗଲ, ଯାହା ବି ତୁମର ହିସାବେ, କିମ୍ବା 23 8 ଯାହା ବି ନେଇ ପାରଲ, ମାନେ ଫଟାଫଟ ଲେଖିତେ ଯିବ ହେଲା। ଲେଖି ସାରିଲା ପରେ ଯଦି ସବୁ ହେଇ ସାରିଲା, ଥରେ ଥରେ ଲେଖି ସାରିଲ, ତାରପରେ 25 ଷ୍ଟାର୍ଟ କରବ। 25 ବି ହେନ୍ତା ସିରିଏଲି 1 ରୁ 9 ତକ୍ ଲେଖି ପଢ଼ି ସାରିଲା ପରେ ଲେଖ୍ବ। 25 କେ 25, 25 ଦୁଣେ ଯାହା ବି ହେଲା, 25 ପଞ୍ଚା ଯାହା ବି ହେଲା, ଏଟା ସିରିଏଲ୍ ଲେଖି ସାରିଲା ପରେ 25 କେ ଫେର୍ ଆଗପଛ କରିକି ଲେଖ୍ବ। ଆର୍ 25 ଲେଖି ସାରିଲା ପରେ କାଁ କରବ, ତୁମେ ସବୁ ସାଙ୍ଗେ ମିଶେଇ ଦେବ ହେଲା। 25 ରୁ ଘା ନେଇଯିବ, 18 ରୁ ଘା ନେଇଯିବ, ଯେନ୍ତା ତୁମର ଯେତେବେଲେ ଇଚ୍ଛା ଲାଗ୍ଲା ହେନ୍ତାକେ ନେଇକରି କାଁ କରବ, ରିଭିଜନ୍ କରିଦେବ ହେଲା। ଏହା ସରିଗଲା। ତ କାଁ କରବ, ସବୁଦିନ ମ୍ୟାଥ୍ ପଢ଼ବାର୍ ଆଗରୁ ସକାଳୁ ଉଠୁନ୍ ସାର୍ ଫାର୍ଷ୍ଟ କାମ୍ ହେଲା କାଣା ତୁମର ପଣକିଆ ହେଲା। ପଣକିଆ କାଁ କରବ, ସବୁଦିନ ରିଭିଜନ୍ କରବ, ବେଶୀ ନାଇଁ ଲାଗେ, 5 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ଲାଗ୍ବା ହେଲା। ତୁମକୁ ଯେତେବେଲେ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରବ, 10-20 ଦିନ ପ୍ରାକ୍ଟିସ୍ କରବ ବେଲେ କାଣା, ତୁମକୁ 1 ରୁ 5 ତକ୍ ଲେଖ୍ବାକେ ନାଇଁ ପଡ଼େ, ମାନେ 19 କେ 19, 19 ଦୁଣେ ଇଟା 19 ଚଉ 19 ପଞ୍ଚା, ଏଟା କାଣା ମନେ ରହି ଆସ୍ଛି ହେଲା। ତ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ୍ ହେବା କାଣା, ଇ 6 ରୁ 9 ତକ୍, ତ ସବୁବେଲେ କାଁ କରବ, ତୁମେ 19 ରୁ ଆମର ସେ 6 ରୁ 9 ତକ୍ ଖାଲି ସବୁଟା ଲେଖିଦେବ, ବୋଲେ ଇଜିଲି ତୁମେ 5 ମିନିଟ୍ ଭିତରେ ସବୁଟା ସରିଯିବା, ଆର୍ ତୁମର ରିଭିଜନ୍ ବି ହେଇଯିବା, ଆର୍ ପଣକିଆ କେବେ ଭୁଲି ବି ନାଇଁ ହୁଏ ହେଲା। ଯଦି ସ୍ପିଡ଼୍ କରବାକେ ଯାଉଛ ଯଦି ମ୍ୟାଥ୍ରେ, ବୋଲେ ପଣକିଆ ଘୁଷବା ନିହାତି ଦରକାର ହେଲା। ତ 5 ସେକେଣ୍ଡ ତୁମେ ଭାବୁଛ କି 5 ସେକେଣ୍ଡ ମୁଇଁ କରିଦେମି କି 10 ସେକେଣ୍ଡ କରିଦେମି, ତ ଏଇଟା ହେଲା ତୁମର ପହେଲା ଭୁଲ। ଇଥିର୍ ଲାଗି ତୁମେ କାଣା ମାର୍କେ ଲାଗି ସିଓର କଟ୍ବ, ଯେ କେବେ ନା କେବେ ଆର୍ ତୁମେ ପସ୍ତେଇ ହେବ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏଭଟେ ତୁମେ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର ପଣକିଆ ଘୁଷବାରଟା, ଆର୍ ମାର୍କେକେ ବଞ୍ଚେଇ କରି ତୁମେ ଏକ୍ଜାମ୍ରେ କ୍ଲିୟର କରିପାରବ ହେଲା। ବୁଝିହେଲା। ତ ଏଇ ହିସାବେ ତୁମେ ପଣକିଆ ଷ୍ଟାର୍ଟ କର। ଠିକ୍ ଅଛେ, ଚାଲ ଦେଖ୍ମା। थैंक्स फॉर वाचिंग दिस वीडियो। जदि वीडियोटा भल लागला बेले लाइक एंड शेयर करब, और चैनल के सब्सक्राइब करब। एंता बहुत एसएससी कि बैंकिंग लगी प्रिपेरेसन करवा लगी मोर चैनल के सब्सक्राइब करो। थैंक यू।